तो हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो ऑफ टेक्निकल भोपाल यूट्यूब चैनल। आज आपका भाई आप सभी के लिए एक बहुत ही कमाल की वीडियो लेकर आया है, जिसमें आप सभी का एक जो प्रॉब्लम है वो हम सॉल्व करने वाले हैं। और अभी एक्सपेरिमेंट होने वाला है। अगर सॉल्व हो गया ना भाई, तो इससे अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती है। नॉर्मली जब भी आप गाड़ी का बेस मॉडल लेते हो ना, आप चाहे वो मारुति की लो, Hyundai की लो, टाटा की लो, कोई भी कंपनी की ब्रांड की गाड़ी लो, तो उसके अंदर बेस मॉडल के अंदर ना आपको स्टीरियो सिस्टम नहीं मिलता है। मतलब नॉर्मली ना आपको एक डमी सा यूनिट दे देते हैं और उसके अंदर आप सिंगल डिन लगवा सकते हो, या फिर आपका स्टीरियो सिस्टम आप लगवा सकते हो मार्केट से, एसेसरीज की शॉप से, या फिर कंपनी भी आपको रेकमेंड करती है। बट ऑन द अदर हैंड, जब आप वो स्टीरियो सिस्टम लगवा लेते हो अपनी गाड़ी के अंदर, तो उसमें से ना साउंड आउटपुट इतना अच्छा नहीं आ पाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यही 9 इंचेस, 10 इंचेस, 10.25 इंचेस के स्टीरियो सिस्टम्स की, जो आप Hyundai क्रेटा, टाटा नेक्सॉन के बेस मॉडल्स के अंदर लगवाते हो, और उनके अंदर से साउंड आउटपुट नहीं आता है, चाहे अपने आप स्पीकर्स कितने भी अच्छे क्यों ना लगवा लो। अब जैसे कि ये गाड़ी के अंदर ना ये लगा है 9 इंचेस का स्टीरियो सिस्टम आफ्टर मार्केट, ये भी अपन नहीं लगाया है। बट इसके अंदर ना कस्टमर को जो साउंड आउटपुट है वो इतना अच्छा नहीं मिल रहा है। तो मार्केट के अंदर एक बहुत ही कमाल का स्टीरियो के लिए, ये एंड्रॉइड के लिए एम्पलीफायर आया है हमान की तरफ से। हमान का पॉकेट एम्पलीफायर जिसे कहते हैं। अब पॉकेट एम्पलीफायर को हम दिखाएंगे आपको कैसे उसको इंस्टॉल करना है, कैसे फिट करना है। उससे पहले इस स्टीरियो सिस्टम को ओपन करना होगा। आपकी गाड़ी में जो भी स्टीरियो सिस्टम है वो आपको ओपन करना होगा, क्योंकि पीछे भी पूरे कनेक्शन होंगे। तो अनबॉक्सिंग भी हम देखेंगे, पॉकेट एम्पलीफायर की अनबॉक्सिंग कैसी रहती है। और उससे पहले इसको ओपन करना रहेगा। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, नॉर्मली इस टाइप से ओपन हो गया है। एंड पीछे आप देखिए कुछ इस टाइप से वायरिंग वगैरह रहती है। तो वायरिंग कैसे होगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले भी एक वीडियो हमने बनाई है जिसमें हमने आपको एक पॉकेट एम्पलीफायर चेक कराया है एंड्रॉइड के लिए, तो वो वाली वीडियो भी आप देख सकते हैं, आई बटन पे आपको मिल जाएगी। अब ये हमान का एक नया पॉकेट एम्पलीफायर आया है, तो उसकी हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो फाइनली ये है पॉकेट एम्पलीफायर, जो कि आप देख ही सकते हैं 4 चैनल का कार एंड्रॉइड एम्पलीफायर है, स्पेशली एंड्रॉइड के लिए डिज़ाइन किया गया है। एंड इसको हम करने वाले हैं यहाँ पर अनबॉक्स। तो कर दो भाई अनबॉक्स। यहाँ पर आप देखिए ये सील जो है ना, ये यहाँ पर इसको करते हैं हम ओपन। एंड इस टाइप से ये हो रहा है ओपन। एंड बहुत छोटे साइज़ का है ये पॉकेट एम्पलीफायर, इसीलिए हम बोल रहे हैं इसको बहुत पॉकेट साइज़ का है ये। नॉर्मली ये आप चेक कर सकते हो। ये अगर यहाँ पर आप देखोगे तो इस टाइप से आप समझ सकते हो, हाथ से भी छोटा है ये, हाथ से भी छोटा है, बहुत कॉम्पैक्ट साइज़ का है ये। एंड इसके अंदर ना ये केबल्स वगैरह निकली हुई हैं, ये आप देख सकते हैं, वायर हार्नेस, बस इतनी केबल्स की ज़रूरत होती है। एंड इसको भी ओपन करते हैं हम और देखते हैं टेस्ट करके कितना साउंड में इम्प्रूवमेंट देखने को मिलती है हमें। सो यहाँ पर हमारे हाथों में है ये पॉकेट एम्पलीफायर, जो कि आप देख ही सकते हैं हमान अ क्लास अपार्ट यहाँ पर लिखा हुआ है। एंड यहाँ पर ये कपलर फिटमेंट दी है और यहाँ पर 15 एम का फ्यूज़ दिया है। बहुत छोटे साइज़ का है, बहुत कॉम्पैक्ट है ये। इसको आप ईजीली अपनी गाड़ी के अंदर रख सकते हो और कोई भी स्पेस या आपकी गाड़ी का नहीं लेता है ज़्यादा। यहाँ पर भी आपको ये 15 एम का फ्यूज़ देखने को मिल जाएगा। वॉल्यूम आपको कैसा चाहिए, फ्रंट स्पीकर से एज वेल एज रियर स्पीकर से, वो आप यहाँ से मैक्सिमाइज एंड मिनिमाइज कर सकते हैं। और हेड यूनिट से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर ये कपलर दिया हुआ है। तो चलिए इसको फिट करते हैं और देखते हैं किस टाइप से जो साउंड इम्प्रूवमेंट है वो हमें देखने को मिलती है इसके अंदर। तो यहाँ पर वायर हार्नेस को कनेक्ट कर दिया है। इस जगह से हम यहाँ पर जो इसकी स्पीकर्स वायर है ना, इनका इनपुट देने वाले हैं। और यहाँ पर जो हेड यूनिट की वायरिंग है वो यहाँ पर लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर ये जो हेड यूनिट में यहाँ पर जो सेक्शन देते हैं ना, ये देखिए एंड्रॉइड में, तो यहीं पर ये फिट होगा। और फिर आपको इसको फिट करके टेस्ट करके बताते हैं कि जो साउंड आउटपुट है वो कितना बड़ा है। जैसी की लगती है वैसे ही ऑन हो जाता है। ऑडी ब्लैक्स। मुझे सुनने वाले बंदे सारे कहते डोंट स्टॉप वांना सी यू ऑन द टॉप। तो यहाँ पर अभी इसको हमने सेट किया था और यहाँ पर जो आउटपुट है वो भी सुना। अब ये पूरा फिक्स हो जाएगा, उसके बाद में मैं आपको आउटपुट ज़रूर सुनाऊंगा कि किस टाइप से इसके अंदर जो आउटपुट है वो आ रहा है। और यहाँ पर जो इसकी फिक्सिंग है वो प्रॉपर वे में कर रहे हैं, क्योंकि अंदर इसमें स्पेस आपको डिसेंट मिल जाता है जिधर पे आराम से प्लेस्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी जो स्टीरियो सिस्टम है उसको भी निकाल दिया और फ्रेम वगैरह भी इसमें नहीं लगाने वाले हैं, क्योंकि जो नॉर्मल जो पहले वाली फ्रेम थी ना वो ऊपर से उठ रही थी गर्मी के कारण। तो अब नई फ्रेम भी लगाएंगे इसमें और प्रॉपर इसका जो कनेक्शन है वो करके आपको प्ले करके सुनाते हैं जो साउंड आउटपुट है वो कैसा आ रहा है। तो ये फाइनली सिस्टम लग चुका है एंड जो फ्रेम है वो भी चेंज कर दी है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब आउटपुट सुनने का टाइम आ चुका है। तो यूट्यूब से एक ब्लॉग्स नॉन कॉपीराइट म्यूजिक प्ले करते हैं एंड आपको सुनाते हैं जो साउंड आउटपुट है वो कितना तेज हुआ है।
तो यहाँ पर अब वीडियो को एंड करने का टाइम आ चुका है। वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इसके अंदर इक्वलाइज़र भी है। आप इक्वलाइज़र में भी सेटिंग्स वगैरह चेंज करके अपने जो म्यूज़िक एक्सपीरियंस है उसको और ज़्यादा बेटर कर सकते हो। और इस एम्पलीफायर को लगाने से, ये पॉकेट एम्पलीफायर को लगाने से इसके अंदर 100% साउंड में डिफरेंस आया है। जी गाइस, पहले ये जो सिस्टम है ना, ये सिर्फ 40% साउंड दे रहा था स्पीकर्स को, बट अब यहाँ पर जो स्पीकर्स की रेंज है वो बढ़ चुकी है। स्पीकर्स का जो परसेंट है, आउटपुट परसेंटेज है, वो बढ़ चुका है अराउंड 95%। अब जो स्पीकर्स हैं वो अपनी फुल कैपेबिलिटीज़ में साउंड को प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो मैं तो आपको डेफिनेटली यही चीज़ रेकमेंड करूंगा कि आप ये पॉकेट एम्पलीफायर लगवाइए अगर आपने अपनी गाड़ी के अंदर एक एंड्रॉइड फिट करवा रखा है, क्योंकि एंड्रॉइड में एक ही प्रॉब्लम आती है कि जो साउंड आउटपुट है ना वो अच्छा नहीं आता है स्पीकर से। स्पीकर्स चाहे आपके 20-30 हज़ार रुपए के हों, अच्छे से अच्छे स्पीकर्स हों, बट वो साउंड आउटपुट एंड्रॉइड से ही रुका होता है। तो पॉकेट एम्पलीफायर ज़रूर अपनी गाड़ी के अंदर लगवाइए, मेरे हिसाब से बहुत बेस्ट चीज़ है ये। इसी के साथ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हम इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। हम आपसे मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।